दोस्तों क्या आप भी अगर स्नैपचैट ऐप पर कोई भी एक वीडियो शूट करने जाते हो तो वहां पर दोस्तों वीडियो साउंड नहीं आ रहा है। जी हां दोस्तों, रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम अगर आ गया है तो ऐसे में दोस्तों स्नैपचैट वीडियो साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को आखिर में किस तरीके से फिक्स किया जाता है वही आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उसके लिए क्या करना है, इस वीडियो को दोस्तों आपको बिना स्किप करे शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा ध्यान से देखना है ताकि दोस्तों आप भी अच्छे तरीके से जान पाओ कि स्नैपचैट वीडियो साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स किया जाता है। तो चलिए दोस्तों टाइम को बिना वेस्ट करते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, स्नैपचैट पर वीडियो साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए इस वीडियो में दोस्तों 1 से लेकर 4 ट्रिक बताने वाले हैं। पहला ट्रिक अगर वर्क ना करे तो दूसरा ट्रिक करना, दूसरा ट्रिक अगर वर्क ना करे तो तीसरा ट्रिक करना, अगर तीसरा ट्रिक भी दोस्तों वर्क ना करे तो आप लास्ट एंड चौथा ट्रिक को अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो पहला ट्रिक क्या आने वाला है दोस्तों, आपको सबसे पहले तो इस तरीके से आपके फोन पर प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दोस्तों स्नैपचैट ऐप इस तरीके से आपको यहाँ पे लिख कर दोस्तों यहाँ पे सर्च कर देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके फ़ोन पर भी दोस्तों इस तरीके से दोस्तों स्नैपचैट ऐप पर अगर अपडेट आया है तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। स्नैपचैट को क्या होता है कि अगर आप लॉन्ग टाइम से दोस्तों अगर लंबे समय से स्नैपचैट ऐप को अगर अपडेट नहीं करते हो तो हो सकता है उससे भी दोस्तों थोड़ा बहुत यहाँ पे स्नैपचैट ऐप पर इशू आ सकता है, प्रॉब्लम हो सकता है। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले तो इस तरीके से स्नैपचैट ऐप को अपडेट कर लेना है जैसे कि मैं कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर स्नैपचैट ऐप जब तक अपडेट हो रहा है तब तक दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों अपडेट कंप्लीट हो गया है। तो ये तो था दोस्तों हमारा पहला ट्रिक। अभी दूसरा ट्रिक क्या है कि उसके लिए सिंपली आपको इस तरीके से स्नैपचैट ऐप को दोस्तों आपको ओपन कर देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे टर्न ऑन इस तरीके से कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जितने भी अलाउ मांगेगा इस तरीके से अलाउ कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका जो स्नैपचैट प्रोफाइल है बस आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे इस तरीके से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल वाला पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रोफाइल के ऊपर जो सेटिंग वाला ऑप्शन है बस आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे इस तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बस आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पे इस तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे इस तरीके से आपको सभी यहाँ पे राइट टिक वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर कोई भी यहाँ पे इस तरीके से अगर अनटिक वाले ऑप्शन है यहाँ पे दोस्तों उसको इस तरीके से टिक कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे दोस्तों अच्छे से देख लेना यहाँ पे जितने भी दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है वो सभी इस तरीके से राइट टिक है या नहीं, ठीक है ना। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से इस तरीके से बैक कर देना है। दोस्तों ये तो था हमारा दूसरा ट्रिक। अभी तीसरा ट्रिक करने के लिए सिंपली आपको यहाँ से स्नैपचैट से इस तरीके से आपको यहाँ से बैक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीसरा ट्रिक करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे अपने फ़ोन पर दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे सेटिंग्स को इस तरीके से आपको अपने फ़ोन पर ओपन कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की साइड स्क्रॉल करके दोस्तों यहाँ पे आपको ऐप्स वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बस आपको यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट पे इस तरीके से चले जाना है और जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर में सर्च बार पर चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्नैपचैट इस तरीके से लिख कर सर्च कर देना है, ठीक है ना। और करने के बाद आपको यहाँ पे स्नैपचैट पे इस तरीके से क्लिक कर देना है और थोड़ा सा आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे स्टोरेज यहाँ पे इस तरीके से स्टोरेज स्नैपचैट का देखने को मिल जाता है। तो बस आपको यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन पे इस तरीके से क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्नैपचैट का यहाँ पे क्लियर कैच इस तरीके से कर देना है, यहाँ पे क्लियर डाटा नहीं करना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से इस तरीके से बैक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे परमिशंस वाले ऑप्शन पे चले जाना है, ठीक है ना। यहाँ पे परमिशंस पे आपको इस तरीके से क्लिक कर देना है और दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जितने भी परमिशंस यहाँ पे अलाउ नहीं है वो आपको सबसे पहले इस तरीके से अलाउ कर देना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे 2-3 यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे अलाउ नहीं है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे अलाउ पे इस तरीके से आपको कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है तो सभी को इस तरीके से आपको अलाउ कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर सभी को इस तरीके से अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सभी यहाँ पे अलाउ है। तो उसके बाद आपको यहाँ से इस तरीके से बैक कर देना है, ठीक है ना। तो ये तो था दोस्तों हमारा तीसरा ट्रिक। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों स्नैपचैट ऐप पर दोस्तों एक बार ओपन करके दोस्तों एक बार देख लेना यहाँ पे दोस्तों वीडियो पर साउंड आ रहा है या नहीं, ठीक है ना। इतना करने के बाद भी दोस्तों अगर आपके वीडियो पर दोस्तों साउंड नहीं आता है तो आपको दोस्तों यहाँ पे चौथा एंड लास्ट ट्रिक क्या करना है,
उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरीके से स्नैपचैट से दोस्तों इस तरीके से बैक कर देना है, ठीक है ना। और दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपका फ़ोन का जो दोस्तों इंटरनेट कनेक्शन है उसको दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, थोड़े टाइम के लिए दोस्तों आपके फ़ोन पर दोस्तों यहाँ पर फ्लाइट मोड को इस तरीके से टर्न ऑन कर देना है, ठीक है ना। इस तरीके से करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से आपको यहाँ पे फ्लाइट मोड को जो है दोस्तों इसको इस तरीके से ऑफ कर देना है। इससे क्या होता है कि दोस्तों आपका जो स्नैपचैट का इंटरनेट कनेक्शन और छोटे मोटे इश्यूज प्रॉब्लम है वो दोस्तों काफ़ी हद तक दोस्तों यहाँ पे सही हो जाता है, यहाँ पे ठीक हो जाता है। तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में दोस्तों हमने आप लोगों को सिखाया कि स्नैपचैट पर वीडियो साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक किया जाता है। तो इस वीडियो में दोस्तों हमने 1 से लेके 4 तरीके बताए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को कुछ भी यूजफुल और दोस्तों हेल्पफुल लगे तो इस चैनल को एक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं और कुछ ये नए वीडियो के साथ दोस्तों। आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय, टेक केयर।